Wow, my brain and body is still in tune with Barbie. Festivals have their own role and importance in everyone's life. One of the 9 emotions is peace or tranquility. Come, let's see how India, a country known for its diversity, celebrates all the festivals with tradition, pomp, show, and gaiety. These festivals are harbingers of tranquility, whether it is Eid, Diwali, Chhath, Christmas or Holi. These festivals help us to communicate with gods, whether Allah, Ishwar or Jesus. They remind us of our rich heritage, tradition and culture. हमारे विशाल देश में सभी धर्मों के लोग मिलजुल कर रहते हैं। निसंदेह हम धर्म, शांति, सद्भावना और एकता के सिद्धांतों को ही समाहित किए हुए हैं। विभिन्न धर्मों से जुड़े त्यौहार असीम सत्ता और ईश्वर की आराधना और प्राप्ति के लिए प्रेरित करते हैं। आइए भारत के विभिन्न त्योहारों का प्रतिनिधित्व करते हुए एक ऐसे ही भक्ति रस से सराबोर वस्तुति का आनंद उठाते हैं। तो आइए देखते हैं। We'll be right back.
अस्सलाम, ईद का है यारो ये पयाम। अस्सलाम अलैकुम, अस्सलाम, ईद का है यारो ये पयाम। ये ईद का त्योहार है, खुशियों का है त्योहार। ये ईद का त्योहार है, खुशियों का है त्योहार। ना तेरा है ना मेरा है, ये सबका है त्योहार। ये प्यार का पैगाम है, ये प्यार का पैगाम। मुबारक ईद मुबारक, ईद मुबारक, मुबारक ईद मुबारक, मुबारक ईद मुबारक। कोई टेबल वेबल दिलवाओ यार, कोई सिखा के ला दो बैठने के लिए। कोई टेबल हो मनीष है क्या? वही आता तो Oh,
dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells are about to ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing the same song tonight. Jingle bells, jingle bells. Chanting performance. It's beyond words to express the peace, tranquility.
pretty ambiguous performance. भारत की मिट्टी की खुशबू से कौन ऐसा भारतीय होगा जो आत्मविश्वास ना हो उठता हो। आइए इन नन्हे बच्चों के साथ अपने देश की मिट्टी की खुशबू का लुत्फ उठाएं। तो आइए देखते हैं। Thank you.
wonderful children. Babu. My nostrils are full of fragrance of that. ये लाइट आप दे रहे हैं लगता है मानो हम भूतों की दुनिया में आ गए दो बच्ची बैठेंगी ऐसे ऐसे बैठेंगी दो बच्ची बैठेंगी मैजिक करूंगी लाइट का फोकस उसी पे दे दो जहां वो बैठे और ऐसे चिक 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 हेलो करें हेलो ऐसे मैजिक वाला लाइट हां टुडे इट इज नॉट हर कलर वो बैठेंगी ऐसे दो बैठेंगी मैजिक ऐसे करेंगी इसी समय दे देंगे या तो हम एक लड़के को भेज दें पता नहीं समझ जाएंगे या तो वहां से मैं टिकट करूंगा ऑन 31st अक्टूबर It is believed that on this day, evil spirits descend to the earth and scare the people. So to ward off these evil spirits, people used to paint their faces or put on a mask along with a scary outfit. This custom is still followed in many countries. So please hold your chairs tightly. The children of class 3 are going to present Halloween dance. So I will take them. Hello everybody, this is Anil here from First Third. Me and my team are going to perform horror that we have to face so many problems. Some of us got hurt. But we learned whatever was taught by our choreographer, Manisar. He taught us the dance very nicely. Our inside, Nitu ma'am supported her very much. Thank you, Hallmark, family, and dancer, and ma'am, for giving us this opportunity. Hope you all enjoy this performance. Thank you.
सारी रात क्या पता मैं कल रुकता पीट पीट ढोल पीट हाथ पाँव मार के नाच नाच उंगलियों पे नाच नाच रात सारी मौत का मैं मदारी बाज घमरू से कटारी डम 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 नाच अभिभावकों से फिर से अनुरोध है कि कृपया सारे कार्यक्रम देख कर ही जाएं और बच्चों को ले जाने की जल्दी ना करें। This English play is based on a practical experience of a mother, Mrs. Pearson, who is both ignored and disregarded by her own kids. She is treated as if she is a slave in her own home. एकदम है Mrs. Pearson, how you making for us well in the office is up to you. Try what I am telling you to do. It could be a good fortune, it could be a bad one. It all depends on you now. Make up your mind and then. Yes, thank you, Mrs. Pearson. Listen to me, Mrs. Pearson. Put your foot on once for all and be the mistress of your own house and the boss of your family. That is keeping sense in that. Besides, I'm so fond of my husband and children, even if they are so selfish. Maybe not, but it would be better for them if they learn to treat you properly. Yes, I suppose it is good in a way. You run after them all the time, take their orders as if you were serving to their husbands, sons, and daughters. Could be taking notice of wives and mothers, not
one will I advise you. Start now. Please, sweet hero, I know you mean well. Exactly. I agree with you. But I just let me do it. I don't understand. You couldn't be me. Let me show you, dear. Give me a hand. चलो अब खत्म surprises. However, I forgot to tell you that today I don't need you, as I'm going to the club. Very well. There is no tea. What? But what if I wanted some? My goodness. Listen to him. He's annoyed because I couldn't prepare tea for him. Having shown this anger to your friends in the club who laugh at you. Laugh at me? They don't laugh at me. They do. They call you Bombi Hombi Pierce because you're too slow. Yes, and you often visit the club with me. Will they laugh at me? Yes, they do. Mother, you should not tell him that is not fair. Yes, oh, that is right. Sometimes it is better for people to be heard. If your father does not visit the club regularly, they should not laugh at him. He should not visit the club regularly. I doubt it. Doorbell rings. Might be for me. I will see. It is silly old lady from our neighbor, Mrs. Fitzgerald. Outside, and don't call her a silly old lady. She's a very nice woman with a lot of sense than you'll ever have. Come in, dear. Oh, dear, what is happening? Nothing, ma'am. Just changes. Is Jod at home? Yes, yeah, I told him. What others think about him at the club? Oh, dear, I wish you hadn't. To see someone room. I said, yes, it is me, George. George? Oh, I'm sorry. How does it matter? Your name is George and she can call your name. I suggest you to go back to the club. Your friend have been waiting for you, waiting to have a good laugh. That's all right, but what is the matter with you? Have you gone mad or something? If you shout at me like that, George, I'll not keep quiet. All right, all right. Hello, Doris, dear. Well, hello, Mrs. Fitzgerald. I thought you were preparing for the Christmas party. Who are you to think about me for the party? Stop that. No, it is
intermediaries. I give up. I just give up. Listen, you two. I would like to have a private talk with Miss Pearson. I am glad. Someone can talk with her. I can't. Come on, Doris. Miss Pearson, we should change back now. Well, if you want, yes, I want. Please. Asharatadam, Blandambola. Listen to me. Don't go soften them again. It all will be wasted. Yes, I am not dear. But God couldn't like from them to do now. I like them to help in the household, preparing for the Christmas. Hey, you all can come in now. Yes, Mother. What you all are going to do now? I have some plans for you. I hope there is no objection. No, Mother. I thought it would be better if we will make delicious pudding. I can. What about you? I don't have any objection. I think it could be lovely. Goodbye, Miss Fitzgerald. Come again soon. Yes, good night, dear. Thank you. The community has its own distinct identity and lively dances. The dance incorporates with elements that this community is most familiar with, sea and fishing. They dance together with moments symbolizing the waves and happiness. Along with Koli, we have some glimpses of Lamni. Lamni is a combination of traditional song and dance, which is particularly performed on the beach of Dolki. कप्तानगंज है हलमार कोल्ड स्कूल में कोली महाराष्ट्र के कोली फिशर लोग का नृत्य हलमार वर्ल्ड समुदाय की एक व्यक्तिगत पहचान और एक जीवित प्लेटफॉर्म नृत्य निवेशक शामिल है यह समुदाय समुद्र और मछली पकड़ने की दिखा रहे लाइव ही रही है दिखा रहे हैं लाइव ही रही है मछली पकड़ने और समुद्र की लहरों के समक्ष नृत्य का हर्ष और उल्लास के साथ आनंद उठाते हैं आइए देखते हैं एक क्लिप My name is Yashika Agrawal from class 4B. Our dance is Lavni and our song is Nihai Koli. Our dance coordinator is Miss Kanak Lata Das and our dance teacher is Sunny Sir. There were many difficult steps in our dance, but Sir has taught us very nicely that we are able to do it. I am very lucky that I am performing on this stage. I enjoyed a lot with my friends doing practice. Thank you. Thank you.
But there was a time when people
fully and truly understood the power of puppets. They were not just an aid of storytelling. If used intelligently, they can act as an amazing source of various properties. They resemble living creatures and humans, so we can relate more easily and they appear more real as compared to watching films. No wonder it's an amazing source of expression of feelings, thoughts, joys and fears. So I did this here. Directors of principal, ma'am and teachers. Myself, Aradhya, from class 5. I'm going to tell about puppet dance. It was too difficult to do the steps of puppet dance. But our class teachers, Janet ma'am, Deepka ma'am and choreographer helped us to do the steps of puppet dance. And we are lucky to do this then and thank you very much for this day. Thank you. Mat kar, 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 mat
इन कठपुतलियों ने वास्तव में मन लगा दिया। कुछ देर तो ऐसा प्रतीत हुआ जैसे कि ये बच्चे ना होगा सच में कठपुतली हूँ। जीवन का एक महत्वपूर्ण है, यदि जीव हसी ना हो तो कीमत नीरस हो जाता है, मन बोझल हो जाता है। ऐसे में यदि कवाली के सुख कानों में पड़ जाए तो मन झूम उठता है, और हाथी रस भरी कवाली हो तो फिर कहना ही क्या। This kawali unfolds the hopes and sorrows of school-going children in this 21st century and age of internet and social media. So, aaiye dekhte hain ek clip. मार्क्स रिपोर्ट आ गई पापा के फोन पर।
लाख घूसे जूते पड़े, नक्शा बदल गया, मैं खुद भी हो गया साइलेंट मोड पर। Hello everyone, this is Vartika and here you are very
story of life of our choreographer and salute the Ayurveda ma'am. And we are very, very thankful of directors and director ma'am that they have organized a function for us and given us a big stage to show our talent. Thank you everyone. We all hope you all will enjoy the performance.
कृपया ध्यान दें, UP 56 E4 बोलेरो सिल्वर रंग की जो है वो कृपया स्टैंड से थोड़ा आगे कर लें। फेसबुक पे लाइव कर रहे हैं? नहीं नहीं, यूट्यूब यूट्यूब पे लाइव कर रहे हैं। रात को बड़े जोर का चक्कर चला, सेक्रेटरिएट के लॉन में जामुन का एक पेड़ गिर पड़ा। सुबह जब माली ने देखा तो उसे पता चला कि पेड़ के नीचे एक आदमी दबा पड़ा है। आह, कोई बचाओ, कोई बचाओ मुझे। अरे, ये आवाज कहाँ से आ रही है? लगता है उधर से ही आ रही है। बचाओ। हाँ, चल कर देखता हूँ मामला क्या है। बचाओ, कोई बचाओ। अरे, इसके ऊपर अब क्या करूँ? हाँ, कोशिश साइड पे उठ जाए। बचाओ। बचाओ मुझे, कोई नीचे से निकालो। लगता है हारा मेरे बस की बात है। हाँ, अरे अरे, क्या हुआ? तुम इतने घबराए हो क्या? उनका पेड़ गिर गया है। कहाँ पे? अपने लॉन में। हाँ, उसके नीचे का आदमी भी दबा पड़ा है। आदमी? हाँ। तो इसे जल्दी उसे बचाया जाए। बचाओ। अरे अरे, बाप रे, इतना भारी जामुन का पेड़, बेचारे को ऊपर गिर गया। अब क्या किया जाए? बेचारे कैसे बचाया जाए?
कोशिश करते हैं कहीं पे रुक जाए। हाँ हाँ हम लोग कोशिश करते हैं। बचा ऐसे उठाना हम लोग की बस की बात नहीं। अरे मैं उसे बाद में देख लूंगा। मर जाएगा साहब, जल्दी चाहिए। आइए साहब, पता नहीं कहाँ कहाँ से चले आते हैं, परेशान कर। चल के चौरसिया जी को खबर कर देते हैं। अरे चौरसिया जी, क्या हुआ वर्मा जी? अरे वहां लान में जामुन का पेड़ गिर गया। क्या? उसके नीचे अभी भी दबा पड़ा है। चल के कुशवाहा जी को खबर कर देते हैं। कुशवाहा जी, क्या हुआ चौरसिया जी? अरे आपको पता है क्या हुआ? वहां जामुन का पेड़ गिर गया है। कहां पे? अपने लॉन पे। अच्छा, और उसके नीचे एक आदमी भी दबा पड़ा है। क्या? अब हम लोग क्या करें? चल कर सुपरिटेंडेंट साहब को बता देते हैं, वो अपना जो समझेंगे करेंगे। हाँ हाँ चलिए। अरे साहब साहब, क्या हुआ? बालौन में एक जामुन का पेड़ गिरा है। तो मैं क्या करूं? उसके नीचे एक आदमी भी दबा पड़ा है। ए जा तुम लोग देख। अरे आप भी चलिए। जाओ ना। अरे पर देख तू नीचे। चलो चलते हैं। मिनटों में गिरे हुए पेड़ के नीचे दबे हुए आदमी के चारों ओर भीड़ इकट्ठी हो जाती है। तभी क्लर्क और सुपरिटेंडेंट का प्रवेश। जब इनका दिखा रहा है ना, जब यहाँ तो इनको भी नीचे वाला। अरे हटो तो, सावर। बेचारा जामुन का पेड़ कितना फलदार था और इसकी जामुने कितनी रसीली हुआ करती थी। मैं तो फलों के मौसम में झोले भर भर ले जाता था। मेरे बच्चे कितने खुशी से खाते थे बेचारा जामुन का पेड़। मगर ये आदमी, हाँ यह आदमी देखा आपने? क्लर्क और सुपरिटेंडेंट को पेड़ की चिंता है लेकिन दबे आदमी की कोई परवाह नहीं। पता नहीं क्या है कि मर गया। मर गया होगा। पेड़ अगर किसी के ऊपर गिरेगा तो मैं जिंदा हूँ। अरे क्या जिंदा है? हाँ ये जिंदा है। जल्दी से इस पेड़ को निकाल देना चाहिए। इतने गए तो 15-20 माली चपरासी और क्लर्क को हटाया जा सकता है। माली ठीक करना है। लगाओ। ठहरो, मैं अंडर देखते हैं कि वह क्या हुक्म देते हैं। अरे साहब साहब, क्या है? आपको पता है वहाँ लॉन में एक जामुन का पेड़ गिर पड़ा है और उसके नीचे एक आदमी भी दबा पड़ा है। तो मैं क्या कर सकता हूँ? अरे साहब एक बार चलकर देख लीजिए। जाओ तुम देख लो। अरे साहब एक बार तो देख लीजिए। ये सुपरिटेंडेंट भी ना नई नई मुसीबत लेके आता है। चलो जाके डिप्टी सेक्रेटरी को खबर कर देते हैं। अरे साहब वहां लॉन में जामुन का पेड़ गिर गया है, आदमी दबा पड़ा है। तो मैं क्या करूं? सर अब आप साहब अभी इतने चिंतित क्यों लग रहे हैं? वहां लॉन में तो
तो मैं क्या करूं? और शायद उसके नीचे एक आदमी। अच्छा चल के मिनिस्टर साहब को खबर कर देता हूँ, वह जैसा ठीक समझेंगे करेंगे। मिनिस्टर साहब ओह कोई ना कोई आता है परेशान करने। तुम आगे बोलो क्या है। लॉन में एक जामुन का पेड़ गिर गया है तो इसमें मैं क्या करूं? और उसके नीचे एक आदमी दबा पड़ा है। इतनी छोटी छोटी बातों के लिए मेरे पास मत आया करो, जो कर सकते हो अपने स्तर पर करो। मैं जाके पेड़ को उठाऊं, इतना सा काम तो हो नहीं सकता। ठीक है सर, मैं जाकर देखता हूँ वहाँ क्या किया जा सकता है। डिप्टी सेक्रेटरी। जी सर। मिनिस्टर साहब ने अपना पल्ला झाड़ लिया है, अब तुम्हें जो ठीक लगे वह कार्रवाई कर लो। ठीक है। मिनिस्टर साहब ने अपना पल्ला झाड़ लिया है और चीफ सेक्रेटरी भी कुछ करने के बजाय सारी जिम्मेदारी मेरे सर पे डाल दी है। अब मैं अकेला क्या करूं, चलकर अंडर सेक्रेटरी को बोल देता हूं। अंडर सेक्रेटरी। जी सर। तुम आकर देख लो कि ठीक है सर। अब मैं क्या करूं, चीफ और डिप्टी सेक्रेटरी कुछ करने से रहे, वे अपनी सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर डाल दिए हैं। अब मैं जाके सुपरिटेंडेंट से बोल देता हूं कि वो जाके देख ले। सुपरिटेंडेंट। जी सर। तुम उस पेड़ के बारे में उचित जानकारी लेकर उस पे कार्रवाई करो। जी सर। आधा दिन बीतने के बाद सुपरिटेंडेंट का प्रवेश। अच्छा अगर यहाँ पे सरकारी नहीं है तो हम कुछ करते। छोड़ो सरकार को, चलो इस पेड़ को खाते। हाँ। अरे हटो हटो सुपरिटेंडेंट साहब आ रहे हैं, हटो हटो। अरे ठहरो, यहाँ क्या कर रहे हो? हम लोग खुद इस पेड़ को नहीं हटा सकते, हम लोग व्यापार विभाग से संबंधित हैं और यह पेड़ की समस्या के अधीन है, इसलिए मैं इस फाइल को कृषि विभाग में भेज रहा हूँ काटने के लिए। कृषि विभाग और व्यापार विभाग। दूसरे दिन विभाग से आदेश आया, फलदार वृक्ष है इसलिए यह पेड़ वर्टिकल बताता है। अब रात में चारों तरफ पुलिस का पहरा है। अरे भाई माना, इसके लॉन में एक जामुन का पेड़ गिर गया है, कहीं अपने लेकर पेट आने की कोशिश ना करें। हाँ हमें जाकर इसकी निगरानी करनी चाहिए। बचा, कोई बचा मुझे। तभी माली दबे पांव आता है। अरे बाबरे, मैंने सोचा था चल कर बेचारे आदमी को कुछ खिला देता हूँ, यहाँ तो पुलिस का पहरा लगा है, अब लगता है उसके ही जाना पड़ेगा। साहब साहब। क्या है? साहब वो आदमी कल से भूखा पड़ा है साहब, कुछ खिलाने की इजाजत दे दीजिए। नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता। सर दया कीजिए साहब। बचा। अरे भाई मानस, एक जन खिला दो मगर ध्यान रहे। ठीक है साहब, कुछ खा लो। तुम्हें पता है तुम्हारी फाइल चल रही है, उम्मीद है कल तक सब कुछ ठीक हो जाएगा। अच्छा हुआ तना तुम्हारे कूल्हे पे गिरा, पीठ पे गिरता तो रीड की हड्डी टूट जाती। अच्छा यहाँ कोई तुम्हारा वारिस है तो मुझे उसका आता पता बताओ, मैं उन्हें खबर करने की कोशिश करूंगा। नहीं मैं लावारिस हूँ। क्या तुम लावारिस हो? हाँ। इस प्रकार दो दिन बीत जाता है। तीसरे दिन हॉर्टिकल्चर की सेक्रेटरी का व्यंग पूर्वक जवाब आया। आश्चर्य है, इस समय हम वृक्ष लगाओ अभियान ऊंचे स्तर पर चला रहे हैं और हमारे देश में कुछ ऐसे सरकारी अफसर बैठे हैं जो वृक्ष काटने का सुझाव देते हैं, वह भी ऐसे जामुन के पेड़ को
जिसके फलों को लोग बड़ा चाव से खाते हैं। हमारा विभाग इस वृक्ष को काटने की इजाजत नहीं दे सकता, नहीं दे सकता, नहीं दे सकता। तभी दो मंजिले आते हैं। बचाओ, कोई बचाओ मुझे। क्या हुआ भाई? देखने आए। अब क्या किया जाए? अगर इस पेड़ को नहीं काटा जा सकता तो इस आदमी को तो काटा जा सकता। हाँ, अगर इस आदमी को एक बीच से काटा जाए तो आधा इधर और आधा इधर हो जाएगा और पेड़ वहीं का वहीं रह जाएगा। उस पर तो ये बेचारा आदमी मर जाएगा। हाँ, क्या भाई ठीक ही कहता है। अरे आप जानते नहीं, प्लास्टिक सर्जरी कितनी उन्नति कर चुकी है। मैं तो समझता हूँ कि अगर इस आदमी को ठीक बीच से यानी धड़ के स्थान से काटा जाए तो फिर बाद में की मदद से इसे जोड़ा भी जा सकता है और फाइल को मेडिकल डिपार्टमेंट में भेज दिया जाता है। विभाग फौरन एक्शन लेते हुए युक्त प्लास्टिक सर्जन भेजता है। कोई बचाओ मुझे। तुम लोग अरे इस आदमी का क्या है? हाथ की नब्ज भी धीमी हो गई है। दिल की धड़कनें तेज हो गई है। अरे इसकी तो आंखें भी पुथरा गई हैं। मैं इस आदमी का प्लास्टिक सर्जरी तो कर दूंगा लेकिन यह आदमी मर जाएगा। रात में माली फिर खिचड़ी खिलाने आता है। तुम्हें पता है कल सारे ये मीटिंग है, उम्मीद है कल तक सब। ये तो माना कि तगाफुल ना करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम उनकी खबर होने तक। क्या तुम कभी हो? हाँ। अरे दबा हुआ आदमी तो कभी है। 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 क्या कभी है? कभी है। इस प्रकार कभी होने की चर्चा एक दूसरे तक फैलती गई। धीरे धीरे दबे आदमी के पास कवियों की भीड़ इकट्ठी हो जाती है और चारों ओर कवि सम्मेलन जैसा माहौल बन गया। क्या आप कवि हैं? जी हाँ, लेकिन मुझे इस पेड़ के नीचे से निकालो। ये तो हम नहीं कर सकते पर हमने कुछ रचनाएं लिखी है, कृपया उन्हें सुने। क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विश्रहित विनीत सरल हो। मेरी भी एक रचना प्रस्तुत है। लोहे के पेड़ हरे होंगे तू गान प्रेम का गाता चल, नम होगी यह मिट्टी जरूर आंसू के कण बरसाता चल। हाँ मेरी भी एक प्रश्न सुनिए। जो पूर्व में हमको अशिक्षित और असभ्य बता रहे वो लोग या तो अज्ञ हैं या पक्षपात जता रहे। मेरी भी यह रचना प्रस्तुत है। जग गति कहाँ अरे सदियों से, वह तो हुआ राग की ढेरी, वर्णा समता संस्थापन में लग जाती क्या इतनी देरी। हाँ हाँ कभी महोदय कृपया आप मेरी भी एक रचना सुने। आ रही रवि की सवारी नौ किरण का रथ सजा है, कली कुसुम से पथ सजा है, बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी, आ रही रवि की सवारी।
दबा व्यक्ति तो कभी है। यह पता चलते ही सेक्रेटरिएट कमेटी ने कल्चर डिपार्टमेंट के पास फाइल भेज दिया। तभी साहित्य अकेडमी के सेक्रेटरिएट का प्रवेश। अरे अरे कृपया आप लोग यहाँ से हटिए, मुझे इनका इंटरव्यू लेने दीजिए। क्या तुम कवि हो? जी हाँ। किस उपनाम से शोभित हो? ओस। क्या ओस? जिसका गद्य संग्रह ओस का फूल प्रकाशित हुआ है? जी हाँ। क्या तुम हमारी? नहीं। क्या आश्चर्य, इतना बड़ा कवि ओस के फूल का हमारी अकादमी का सदस्य नहीं है? उफ, तो गई हमसे। इतना बड़ा कवि तेरी गुमनामी में दबा हुआ है। गुमनामी में एक पेड़ के नीचे दबा हो, कृपया इस पेड़ के नीचे से निकालो। अभी बंद बचाओ। कल्चर से सेक्शन देकर तो चला जाता है, देखते हैं कि विभाग उस पर क्या कार्रवाई करता है। अब देखिए आगे क्या होता है। मुबारक हो, मिठाइयां खिलाओ। हमारी सरकारी साहित्य अकादमी ने तुम्हें अपनी शाखा का सदस्य चुन लिया है। यह लो चुनाव पत्र। लेकिन मुझे इस पेड़ के नीचे से तो निकालो। यह हम नहीं कर सकते। जो हम कर सकते थे वह हमने कर दिया। अगर तुम मर जाओ तो तुम्हारी बीबी को वजीफा दे सकते हैं। अगर तुम दरख्वास्त दो तो मुझे जीवित रखो। क्या है, हमारा विभाग सिर्फ कल्चर से संबंधित है। आपने का मामला कलम दवा से नहीं संबंधित है। इसके लिए हमने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट क्लिप दिया है। कोई बचाओ। इस तरह और शाम को माली का प्रवेश। बचाओ मुझे, कोई बचा। भाई तुम्हें पता है कल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग आएंगे और इस पेड़ को काट कर हटा देंगे और तुम्हारे जान देगी। कोई बचा मुझे। अगले दिन जब वन विभाग के आदमी पहुंचे तो पेड़ को काटने से रोक दिया गया। पता चला कि पेड़ को 20 साल पहले अमेरिका के राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने सेक्रेटरिएट के लॉन में लगाया था। कोई बचाओ, कोई बचाओ मुझे। तुम लोग इस पेड़ को जल्दी से काट दो। तभी सुपरिटेंडेंट का प्रवेश। अरे ठहरो, यह क्या कर रहे हो? अगर यह पेड़ काटा गया तो हमारे संबंध अमेरिकी सरकार से बिगड़ सकते हैं। का सवाल है। दूसरी ओर दो देशों का सवाल है। यह भी तो सोचो कि अमेरिकी सरकार हमारे देश की कितनी सहायता करती है। क्या हम उनकी मित्रता के लिए एक आदमी का बलिदान भी नहीं दे सकते? हाँ, कवि को मर जाना चाहिए। निसंदेह। इस तरह फाइल आती जाती रही और किसी विभाग ने उचित कार्रवाई नहीं की और अंत में मानवाधिकार विभाग को खबर मिलते ही वे अपने टीम के साथ आकर अधिकारों की मांग करते हैं। मानवाधिकार विभाग, मानवाधिकार विभाग, मानवाधिकार विभाग, मानवाधिकार विभाग, मानवाधिकार विभाग। क्या एक मनुष्य की जिंदगी पेड़ से भी सस्ती है? क्या यह सही है कि दो देशों की मित्रता के लिए इंसान को मरने दिया जाए? यह अन्याय है, अन्याय। हम ऐसा नहीं होने देंगे।